हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने चैनल एडुटेनमेंट पर। आई होप आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आप में से बहुत से कैंडिडेट्स के डाउट आ रहे थे टाइपिंग टेस्ट को लेकर के। अब टाइपिंग टेस्ट में कौन सी आप लोगों की लैंग्वेज होगी? वो लैंग्वेज बोल रहा हूँ, वो लैंग्वेज ही होती है ना, नहीं स्टेनो के अंदर, है ना? तो नहीं, फोंट लैंग्वेज बोल रहा हूँ, फोंट का आप लोगों का बहुत बड़ा डाउट था। तो उसको मैं एक बार जो है एक्सप्लोर करके चीज़ों को, तो वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगा। लेकिन इस वीडियो में हम लोग टाइपिंग की डेट के बारे में डिसाइड करेंगे। मतलब कब आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट हो सकता है। देखो, अभी जो है ना, एक चंडीगढ़ जोन का CSIR की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया था JSA की पोस्ट को लेकर के। तो उसमें क्या था कि एक हफ्ते के अंदर वो सारा प्रोसेस कंप्लीट करा दे रहे थे। अब एक हफ्ते के अंदर कैसे कराएंगे वो तो यही जाने। मतलब रिजल्ट भी आ रहा था, आंसर की भी आ रही थी, फाइनल आंसर की भी आ रही थी, और फिर एडमिट कार्ड भी आ रहे थे, इनकी सारी चीजें चल रही थी एक हफ्ते के अंदर। मतलब एक हफ्ते बाद आई थिंक 17 को तो आपका JSA का पेपर होना है, और 24-25 को आप लोगों को स्किल टेस्ट कराना है। ठीक है, तो वहां पर एक हफ्ते का आप लोगों को टाइम दिया जा रहा है। ठीक है। अब एक नोटिस और आया है, ये आप लोगों के कल की डेट का है, सॉरी परसों के डेट का है, 2 मई का ये नोटिस है। ये आप लोगों की वैकेंसी आई थी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ केमिकल टेक्नोलॉजी के अंदर, JSA की रिक्रूटमेंट आई है, जिसमें आप लोगों की टोटल 15 वैकेंसीज हैं। इसकी यदि मैं उसकी बात करता हूँ रिटर्न टेस्ट एग्जामिनेशन की, तो वो आप लोगों को शेड्यूल किया गया है 25 मई को। ठीक है। और वहीं यदि मैं बात करता हूँ प्रोफिशिएंसी, जो टाइपिंग टेस्ट पे होगा कंप्यूटर पर, वो आप लोगों का 15th, विद इन 15 days ऑफ द नोटिफाइंग रिजल्ट ऑफ द कॉम्पिटेटिव रिटन एग्जामिनेशन ऑफ पेपर फर्स्ट। ठीक है। और ये जो रिक्रूटमेंट है ना, ये आपकी CRRI के पैरेलल चलेगी, इस बात को आप लोग नोट कर लीजिए। इसके पैरेलल से चलने का क्या कारण है? क्योंकि देखो, ये जो CRRI की जो वैकेंसीज आई थी, इसमें भी मई जून आप लोगों का टेंटेटिव शेड्यूल था। और सेम यही जो है IICT में भी आप लोगों का मई जून के अंदर पहले से टेंटेटिवली शेड्यूल था। तो इसमें और CRRI में ज्यादा अंतर आप लोगों को देखने को मिले नहीं मिलेगा। देखो, CRI का 20 का है, 20 तक पेपर चलेगा, और इसका जो है 25 से स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्ट क्या, एक ही दिन इसका पेपर होगा, क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट बहुत कम होंगे, क्योंकि 15 ही वैकेंसीज हैं। ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों को एक चीज मेरे को बस दिखानी थी कि रिजल्ट के 15 दिन बाद तक भी आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट कराया जा सकता है, और 7 दिन तो आप लोगों को मिनिमम देखने को मिलेंगे ही। ठीक है, तो 7 से 15 दिन आप लोग मान के चलिए। इस 15 दिन से बड़ा इंटरवल अभी तक मुझे देखने को नहीं मिला है। होता तो मैं आप लोगों के साथ जरूर उस चीज को शेयर करता, लेकिन मैक्सिमम आप लोगों को 15 डेज देखने को मिल सकते हैं, और 7 दिन, एक हफ्ता तो इनको चाहिएगा ही। ठीक है। तो यही था दोस्तों इस वीडियो में। आई होप ये अपडेट आप लोगों को पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। और एक चीज़ और बता दूं कि ये आप लोगों का टाइपिंग टेस्ट की डेट नहीं है, नोटिफिकेशन में मेंशन है टाइपिंग टेस्ट की डेट ये नहीं है। ये आप लोगों का रिटर्न एग्जामिनेशन जो होगा उसकी डेट है, और दोनों पेपर एक ही दिन होंगे, पेपर 1 भी और पेपर 2 भी। ठीक है। तो यही था दोस्तों इस वीडियो में। आई होप वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा। चलिए जी, धन्यवाद।